आज हम गए एक कैटल फार्म पर। इसकी वजह ये थी कि हमें कैटल फार्म वालों की तरफ से कॉल आई। उन्होंने कहा कि एक गाय आकर देख लें जो कि आपके मतलब पहुंचे कैटल फार्म पर और फिर गायों की तरफ आए तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन गाय देखने को मिली जो कि माशाल्लाह खूबसूरत थी। और फिर एक और गाय नजर आई जो कि कमज़ोर थी। इसकी कमज़ोरी की वजह ये थी कि जो गाय दूध देती है वो गाय कमज़ोर हो जाती है। और ये वो गाय हैं जिसके लिए हमें कॉल आई थी। ये गाय देखने में माशाल्लाह खूबसूरत थी और ये इसका बच्चा है। और अगर इसकी नस्ल की बात की जाए तो ये गाय साहिवाल और सिंधन के और फिर हमें भैंसें देखने को मिली। और अगर इनकी नस्ल की बात की जाए ये इनकी नस्ल में मौजूद भैंस सिंधन नस्ल और रुई नस्ल में मौजूद। भैंसों को देखने के बाद आगे कचरा बंधा हुआ था। जिन्हें कचरे का नहीं मालूम तो मैं बताता हूँ कचरे का मतलब। गाय और भैंसों के बच्चे अक्सर कैटल फार्म वाले और बहाने वाले इनको कचरा ही बोलते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि मुझे ये सब मालूम कैसे है, तो भाई मुझे गाय और भैंसों की इतनी मालूमात का पता है। और हम जिस गाय के लिए इधर आए थे वो गाय हमें समझ नहीं। तो चलिए घर की तरफ। वीडियो पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि न्यू वीडियो आसानी आप तक पहुंच सके।